हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मयूरीज किचन। आज की मेरी रेसिपी है इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आज कोरोना की रफ्तार इतनी बढ़ गई है कि इस सिचुएशन में हमें हमारा इम्यूनिटी पावर स्ट्रॉन्ग रखना बहुत जरूरी है। ये जो काढ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये काढ़ा हर तरह की सर्दी, खांसी, हल्के फुल्के फीवर पर काफी असरदार है और कोरोना से लड़ने के लिए भी हमें ये स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ 2 लोगों के लिए काढ़ा बना रही हूँ। इसके लिए हमें चाहिए 2 तेजपत्ता। तेजपत्ता स्वास्थ्यवर्धक होने के कारण इसमें एंटीऑक्सीडेंट एंड मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है। तेजपत्ता प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है और डाइजेशन को फास्ट करता है। थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी ब्लड शुगर लेवल कम करता है और डायबिटीज में हेल्प करता है। 4 लौंग। लौंग स्टमच अल्सर को कम करता है और बैक्टीरिया को किल करता है। 4 काली मिर्च। काली मिर्च में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। अदरक से एसिडिटी कम होती है और डाइजेशन में हेल्प होती है और कोल्ड और फ्लू में भी अदरक हमें बचाता है। हाफ टेबल स्पून हल्दी। हल्दी ये एंटीसेप्टिक के साथ साथ इम्यूनिटी भी बूस्ट करती है। 2 टेबल स्पून ऑफ गुड़ और जगेरी। गुड़ ये हमारा इन्फेक्शन के अगेंस्ट में रेजिस्टेंस को बूस्ट करता है। हाफ टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन से हमें गले की खराश और गले की जलन में राहत मिलती है। 2 छोटी इलायची। इलायची ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है। 5 से 10 तुलसी के पत्ते। तुलसी एक आयुर्वेदिक प्लांट है। तुलसी के पत्तों में एंटीबायोटिक की मात्रा सबसे अधिक होती है। तुलसी एक इम्यूनिटी बूस्टर प्लांट है जो फीवर को नेचुरली क्योर करती है। सबसे पहले हम एक खलबत्ती की मदद से काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, इन सबको अच्छी तरह से बारीक कर लेंगे और अदरक को भी बारीक कर लेंगे। अब एक बर्तन में हम लेंगे 2 गिलास पानी और इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। वाटर बॉईल हो चुका है। गैस की फ्लेम मीडियम करेंगे और एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तेजपत्ता तोड़कर डालेंगे, अदरक डालेंगे, पिसा हुआ मसाला डालेंगे, इलायची को कवर निकाल के डालेंगे, अजवाइन डालेंगे, गुड़, हल्दी और तुलसी के पत्तों को बारीक तोड़ के डालेंगे। सारी चीजों को मीडियम गैस पर ही अच्छी तरह से बॉईल होने देना है और इसे तब तक ही पकाना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी पूरी आधी ना हो जाए। इस काढ़ा के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिए कि इससे शरीर में बहुत ज्यादा गर्माहट आएगी। अभी इसे पीना बहुत जरूरी है। इससे इम्यूनिटी बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ती है। इसके अलावा मैं एक और इम्पोर्टेंट बात आपको बता दूं, आप इस काढ़े के साथ अपने गले की भी सिकाई करें। सिकाई के लिए आप एक बर्तन में पानी को बॉईल करें और उसकी जो भाप होती है उसका स्टीम लें, या आप रेडीमेड स्टीमर भी यूज कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके गले में जो खराश या दर्द होगा इस तरह से वो दूर हो जाएगी। आप इस काढ़े को दिन में एक बार जरूर लें और छोटे बच्चों ने 3 to 4 टेबल स्पून लें, ऐसा आयुष मंत्रालय द्वारा कहा गया है। कंसिस्टेंसी आधी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम गैस की फ्लेम बंद करेंगे। काढ़ा बनके रेडी है। अब हम इसे छानेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि सभी हेल्दी रहें। और नए रेसिपी के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।